हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं फ़ोन में मैसेज रिंगटोन प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड या नोटिफिकेशन रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नीचे जैसे ही आएंगे तो यहाँ पर जितने भी नोटिफिकेशन रिंगटोन दिए रहते हैं सब यहाँ पर मिल जाएंगे। अब आपने अगर पहले से जो सेट किया है उसे आप बदलना चाहते हैं, चेंज करके दूसरा लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। जैसे कि हम दूसरे पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से देखिए यह सेट हो गया। तो इस तरीके से आप जो चाहें वो यहाँ से नोटिफिकेशन रिंगटोन लगा सकते हैं। जो भी आपको पसंद आए उस पर क्लिक कर देंगे, सेट हो जाएगा। अब हम ऊपर आते हैं। अगर आप चाहते हैं नोटिफिकेशन रिंगटोन को बंद करना ताकि साउंड न आए तो यहाँ पर ऊपर नन का ऑप्शन है, इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो बंद हो जाएगा। इस तरीके से आप चेंज कर सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं। अगर आप अपने फ़ोन में फ़ाइल मैनेजर से किसी रिंगटोन को लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन है ऑन दिस डिवाइस का, इस पर क्लिक करेंगे तो फाइल मैनेजर में चले जाएंगे। वहाँ से जिस सॉन्ग पर या रिंगटोन पर क्लिक करेंगे सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप गाइस कर सकते हैं। अब हम बैक आते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसे कैसे सही करेंगे। तो देखिए जो फ़ोन का लॉक स्क्रीन वाली बटन है जिससे मोबाइल लॉक करते हैं, इस बटन को कुछ सेकेंड तक दबा कर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का। तो गाइस अब रीस्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, रिबूट नाम से भी हो सकता है। फिर जैसे यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे कुछ भी डिलीट नहीं होगा और जो प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी। और गाइस इस तरीके से आप रिंगटोन प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।